Hello students, so in this lecture we will study about the types of banks accounts. तो यहाँ पर हम mainly deposit bank account की बात कर रहे हैं. When we deposit the money, then there are different kinds of bank account for that. हम यहाँ पर lending account या loan account की बात नहीं कर रहे हैं. So mainly there are four types of bank accounts. First the saving, then there is a current bank account, third is the fixed deposit account, and the fourth one is the recurring deposit account. Therefore, in the first column I have saving accounts, in the second column in the table I have mentioned current account, and in the third column I have mentioned fixed account and recurring deposit accounts in the same column. The reason is that these types of accounts, fixed deposit and recurring deposit, they have more similarities and there are minor differences in the third and fourth type of this fixed deposit account and recurring deposit one. So they have certain similarities, so I have put them in the same column. First, the saving accounts, it is mainly opened by the households, because households do the savings and they deposit that savings into the accounts, so it is opened by households. The current account is mainly opened by the business entities. The fixed deposit or recurring deposit account, these anyone can open these accounts, but mainly these are opened by the households. In saving accounts, there are certain restrictions, like the amount of withdrawal or the number of transactions that can be done in the particular account. Saving accounts, suppose you have saving accounts of say 10 crores or 100 crore rupees, then you won't you can't go to the bank and say that give me 10 crore rupees or 100 crore rupees, whatever is the amount, that give me all the amount in cash. No, you have to give a pre-notice. If the amount is small, yes, you can withdraw it, but there are certain restrictions in terms of amount of withdrawal. Similarly, there are restrictions in the amount of transactions that could be done in a month, for instance. So there are monthly transaction limits in saving bank account, but there are no such restrictions in the current account. क्योंकि जो business entities होती हैं, जो firms होती हैं, they do lot of transactions. Salary की transactions होती हैं, firm जो supplier को payment करनी होती है, जहाँ से माल आया है उनको payment करनी होती है. So there are many transactions that take place, though, so they are in current account. That's why business people open the current account, so that there is no restriction in the in terms of amount of transactions. Similarly, there is no restriction as such in terms of amount of money withdrawal. Just like saving accounts, fixed deposit or recurring deposit accounts also have certain restrictions. When it comes to the interest received for putting the money in the saving accounts, the interest is usually very low. In general, 3-4% ka interest milta hai, isse zyada nahi milta. Aur current accounts ke andar to basically zero interest milta hai aapko, aapke deposits pe. जीरो इंटरेस्ट इसलिए मिलता है क्योंकि रेस्ट्रिक्शंस नहीं है. आप कभी भी जाके कुछ ज़्यादा कितनी मर्जी ट्रांजेक्शन्स कर सकते हो, कितना मर्जी फंड अपना पैसा विड्रॉ कर सकते हो. दैट्स वाई बैंक उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट नहीं कर सकता, दैट्स वाई उस पर आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता. फिक्स डिपॉजिट और रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट्स के अंदर रिलेटिवली ज़्यादा इंटरेस्ट मिलता है इन कंपेरिजन टू द सेविंग अकाउंट्स एंड करेंट अकाउंट्स. यहाँ पर इन जनरल 7-8% का इंटरेस्ट मिल जाता है आपके डिपॉजिट्स पे. जो सेविंग अकाउंट्स थे उनका जो उन पे जो इंटरेस्ट मिलता है, ऑल्दो लो होता है, बट ये डिसाइड कौन करता है? तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि 2011 तक आरबीआई यूज्ड टू डिसाइड दिस सेविंग अकाउंट इंटरेस्ट रेट, बट 2011 के बाद आरबीआई डिसाइड नहीं करती, अब बैंक से डिसाइड करते हैं. और आगे बढ़ने से पहले हम एसेट्स और लायबिलिटी का खेल समझ लेते हैं. मान लीजिए आपके पास 100 रुपये हैं, वो 100 रुपये आपने बैंक में डिपॉजिट कराए, तो जो 100 रुपये हैं वो आपके लिए तो एसेट हैं, लेकिन जब आपने बैंक में डिपॉजिट कराए तो वो 100 रुपये जो है वो बैंक के लिए लायबिलिटी हैं. नाउ बैंक जो है वो 100 रुपया आगे किसी को लोन पे दे देता है. जब बैंक वो 100 रुपया आगे किसी को लोन पे दे रहा है, देन इट इज़ द एसेट ऑफ द बैंक, और वो जो पैसा जिसको लोन में दिया गया है उसके लिए वो लायबिलिटी है. देयरफॉर जो भी हम लोन लेते हैं बैंक से, वो हमारे लिए तो लायबिलिटी होता है, लेकिन वो बैंक के लिए एसेट होता है. जो बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से जो लायबिलिटीज़ होती हैं वो दो टाइप की होती हैं, डिमांड लायबिलिटी एंड
एंड टाइम लायबिलिटी। डिमांड लायबिलिटी में कि भाई जब कोई कस्टमर बैंक के पास गया और उसने कहा कि मुझे 3 लाख रुपए चाहिए, तो 3 लाख की डिमांड रेज कर दी, तो नाउ बैंक इज़ बाउंड टू गिव 3 लाख रुपीज़ टू द पर्सन, दिस इज़ डिमांड लायबिलिटी। इसी तरह से इन टाइम लायबिलिटी बैंक्स आर लायबल टू पे ऑन द मेच्योरिटी ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट। फॉर एग्ज़ाम्पल आपने फिक्स डिपॉजिट किया 1 साल का, तो 1 साल के बाद लायबिलिटी बैंक की अराइज हो जाएगी कि आपको वो पैसा वापस करे। इसीलिए जो फिक्स डिपॉजिट हैं वो बैंक्स के लिए टाइम लायबिलिटीज़ हैं, क्योंकि एफडी जब मैच्योर होगी, जब एफडी फॉर एग्जांपल 1 साल की फिक्स डिपॉजिट है, जब 1 साल के बाद एफडी मैच्योर हो जाएगी तो बैंक के ऊपर लायबिलिटी खड़ी हो जाएगी उसको पे करने की। दैट्स वाई फिक्स डिपॉजिट इज़ ए टाइप ऑफ टाइम लायबिलिटी फॉर द बैंक। करंट अकाउंट के अंदर डिमांड लायबिलिटी होती है बैंक के लिए, क्योंकि करंट अकाउंट के अंदर फर्म कभी भी बैंक के पास जाके बोल सकती है कि मुझे तो 1 करोड़ रुपए चाहिए, मुझे तो 2 करोड़ रुपए चाहिए, तो बैंक को देना पड़ेगा, बैंक उसे मना नहीं कर सकता। दैट्स वाई करंट अकाउंट इज़ द डिमांड लायबिलिटी फॉर द बैंक। जो सेविंग अकाउंट होता है उसमें डिमांड लायबिलिटी भी होती है और टाइम लायबिलिटी भी होती है बैंक की। डिमांड लायबिलिटी इसलिए कि कोई भी कस्टमर एक पर्टिकुलर लिमिट तक पैसे मांग सकता है बैंक से कि भाई मुझे इतने पैसे आप अभी दीजिए, तो बैंक को वो देने पड़ेंगे। दैट्स वाई इट इज़ अ डिमांड लायबिलिटी ऑफ द बैंक। हालांकि रिस्ट्रिक्शन रहती है, बट कुछ ना कुछ तो देना ही पड़ेगा बैंक को पैसा। इसी तरह जो सेविंग अकाउंट्स का पैसा है वो पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के अंदर बैंक को कस्टमर्स को देना होता है। दैट्स वाई इट इज़ टाइम लायबिलिटी एज वेल। सो वी हैव बोथ डिमांड लायबिलिटी एंड टाइम लायबिलिटी इन द केस ऑफ सेविंग अकाउंट। अगर मैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछूं कि भाई डिमांड डिपॉजिट विद बैंक्स, व्हाट आर द डिमांड डिपॉजिट्स विद द बैंक, तो आपका आंसर क्या होगा? द डिमांड डिपॉजिट विद बैंक्स विल इंक्लूड द डिमांड लायबिलिटी इन द विच इज़ द करंट अकाउंट एज वेल एज सर्टेन पार्ट ऑफ द सेविंग अकाउंट्स विच हैज़ डिमांड लायबिलिटी। देयरफॉर डिमांड डिपॉजिट विद बैंक इट इंक्लूड्स द एंटायर करंट अकाउंट डिपॉजिट्स एंड डिमांड लायबिलिटी डिपॉजिट्स ऑफ द सेविंग अकाउंट्स। देयरफॉर डिमांड डिपॉजिट विद बैंक्स इज इक्वल टू एंटायर करंट अकाउंट डिपॉजिट प्लस डिमांड डिपॉजिट इन सेविंग अकाउंट्स। नाउ द सेकेंड क्वेश्चन इज व्हाट आर द टाइम डिपॉजिट विद द बैंक, इसको TDB बोलते हैं। इसी तरह जो डिमांड डिपॉजिट विद बैंक है इसको DDB बोलते हैं। टाइम डिपॉजिट इट इंक्लूड्स द एंटायर टाइम लायबिलिटी पोर्शन, देयरफॉर एंटायर फिक्स डिपॉजिट एंड रिकरिंग डिपॉजिट्स आर इंक्लूडेड इन द TD, बिकॉज फिक्स डिपॉजिट एंड रिकरिंग डिपॉजिट आर नथिंग बट द टाइम लायबिलिटी ऑफ द बैंक, प्लस इट विल ऑल्सो इंक्लूड द टाइम लायबिलिटी पोर्शन ऑफ द सेविंग अकाउंट। आई हैव शोन दिस विद द हेल्प ऑफ एरोज। सो टाइम डिपॉजिट विद बैंक इंक्लूड्स द फिक्स डिपॉजिट एंड रिकरिंग डिपॉजिट्स प्लस टाइम लायबिलिटी पोर्शन इन द सेविंग अकाउंट। सो दीज आर द कंसेप्ट ऑफ DD एंड TD। दीज कंसेप्ट वी विल यूज लेटर इन द कंसेप्ट ऑफ मनी सप्लाई इन द इकोनॉमी। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द कमर्शियल बैंक्स। नाउ लेट अस स्टडी व्हाट आर पोस्ट ऑफिस बैंक्स। जो पोस्ट ऑफिस होते हैं उनमें भी बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। इन्हें पोस्ट ऑफिस बैंक्स या फिर पोस्ट ऑफिस सेविंग ऑर्गेनाइजेशंस कहते हैं। जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं लाइक एक्सिस बैंक, HDFC बैंक और जो जैसे पब्लिक सेक्टर बैंक्स भी हो गए SBI, PNB, उनका जो मेन मोटिव होता है दैट इज़ मोर और लेस इट इज़ द प्रॉफिट मेकिंग। PSB का तो कुछ तरीके से प्रॉफिट मेकिंग कम, सोशल ऑब्जेक्टिव ज़्यादा होता है, लेकिन जो बाकी कमर्शियल बैंक्स हैं उनका तो मेन ऑब्जेक्टिव मनी प्रॉफिट मेकिंग ही होता है। बट जो पोस्ट ऑफिस बैंक है उनका एक्सक्लूसिव ऑब्जेक्टिव रहता है दैट इज़ फाइनेंशियल इंक्लूजन। दे प्रोवाइड बेसिक फाइनेंशियल सर्विसेज टू द वल्नरेबल पीपल, सो देर इज अ सोशल ऑब्जेक्टिव अटैच टू द रीज़न फॉर एग्जिस्टेंस ऑफ पोस्ट ऑफिस बैंक्स। देर आर मैनी रिमोट फार फ्लंग एरिया जहाँ पे पोस्ट ऑफिस की प्रेजेंस है, तो गवर्नमेंट ने सोचा क्यों ना पोस्ट ऑफिस के थ्रू बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड की जाए जिससे कि फाइनेंशियल इंक्लूजन और बढ़ हो सके। इन पोस्ट ऑफिस बैंक्स सेविंग अकाउंट्स आर अलाउड, फिक्स डिपॉजिट अकाउंट्स आर अलाउड, रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट्स आर अलाउड टू बी ओपन, बट करंट अकाउंट्स आर नॉट ओपन इन पोस्ट ऑफिस बैंक्स।
therefore I have mentioned a cross in front of current account. And FD stands for fixed deposit, RD stands for recurring deposit. So three types of accounts could be opened, and one current account could not be opened in the post office banks. The main objective of post office bank is to give, you know, basic financial services to the people. So they don't provide a very high end type of financial services to the customers. And who owns the post office bank, central government or state government? Then answer is central government. Post office banks are owned by central government. Department of Post is इनको control करता है. It's a, so post office banks जो होते हैं, they are departmental undertakings controlled by government of India through Department of Post. जब हम सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम भरते हैं तो जो डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म होता है DAF, उसके अंदर हमें सर्विस प्रेफरेंसेस देनी होती हैं. तो उसमें वन ऑफ द सर्विसेज इंडियन पोस्टल सर्विस, उसको IPS भी कहते हैं, इंडियन पोस्टल सर्विस. इट इज़ अ ग्रुप ए सर्विसेज. दीज आर द ऑफिसर्स हु एडमिनिस्टर एंड मैनेज द पोस्ट ऑफिस बैंक्स. जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स होते हैं उसमें जो मेजोरिटी शेयर होल्डर होता है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही होती है. But public sector banks are not departmental undertakings. They are the public sector undertakings. Public sector banks अपने आप में एक अलग legal entity हैं. Although क्योंकि उनके अंदर government of India is the major stakeholder, that's why government controls them. Basically department of revenue, जो ministry of, sorry, not the department of revenue, it is the department of financial services. DFS, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है. बेसिकली इट एक्सरसाइजेज कंट्रोल ओवर द पब्लिक सेक्टर बैंक्स. तो कंट्रोल तो है गवर्नमेंट का पब्लिक सेक्टर बैंक्स के ऊपर, बट पब्लिक सेक्टर बैंक्स आर नॉट डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स. सिमिलरली जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, दे आर नॉट एम्प्लॉयज़ ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. उनका अपना अलग से एग्जिस्टेंस है. चलिए आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट थिंग इज़ दैट कि बैंक्स जो होते हैं वो डिपॉजिट अपने डिपॉजिट कलेक्ट करते हैं और आगे लोन देते हैं. सो बैंक्स दे टेक द डिपॉजिट एंड दे गिव द लोन्स. जो पोस्ट ऑफिस बैंक्स होते हैं दे डू नॉट प्रोवाइड लोन्स. जो भी पैसा पोस्ट ऑफिस बैंक्स में लोग जमा कराते हैं दैट इज़ यूज्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. उस पैसे को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जब बजट लेकर आती है तो डेट के अंदर शो करती है. Therefore, people deposit money in the post office banks, which is then used by the government of India, and it is not given as loan to anyone else. And this money, which is used by government of India, is shown as debt in the budget. Government का जो annual financial statement होता है, वो budget होता है. उस budget के अंदर it is shown as debt. So this was all about today's lecture. I hope you liked it. Thank you so much.